तो भाई आज मैं आप लोगों को स्वराज कंपनी के टॉप 3 बेस्ट ट्रैक्टर बताने वाला हूँ, जिसमें से नंबर 3 पर आता है भाई हमारा स्वराज का 744 XT। तो नंबर 2 पर आता है हमारा स्वराज का 855। और अगर आप नंबर 1 वाले जानना चाहते हो और महाकाल के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री महाकाल लिख देना। और हम लोग सनातनी हैं तो जय श्री राम भी लिख देना। तो भाई नंबर 1 पर आता है हमारा स्वराज का 968 FE, जो कि भाई काफ़ी टॉप ट्रैक्टर है स्वराज का।